ये है 1 कप गेहूं का आटा। ये नॉर्मल वही आटा है जिससे कि हम रोटियां बनाते हैं, तो ये वही आटा है, ठीक है ना। ये है शुगर पाउडर, जितना गेहूं का आटा है उससे थोड़ा सा कम शुगर पाउडर। ये है कोको पाउडर। ये है बेकिंग सोडा 1/4 चम्मच। ये है बेकिंग पाउडर आधा चम्मच। और ये है 1/4 चम्मच नमक। सभी को अच्छे से मिक्स करके और इनको छान लेते हैं। छान लिया है, अच्छे से मिक्स करेंगे। सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस कप से 1 कप मैंने ये मिक्स किया हुआ बैटर लिया है। इसके अंदर आटा, कोको पाउडर, बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर सभी मिक्स है, शुगर। और ये 1 कप ही मैंने पानी लिया है। और ये 1/4 कप, इसी कप से मेजर करके मैंने मिल्क पाउडर लिया है। सबसे पहले जार लेंगे और इसके अंदर ये बैटर डाल देंगे। अब हम इसके अंदर ये मिल्क पाउडर डाल देंगे। लास्ट में हम ये पानी डाल देंगे और इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। साथ ही में मैंने मिक्स कर दिया बटर 1 टेबल स्पून। बैटर को हम बाउल में निकाल लेंगे। अभी हम इसके अंदर फ्लेवर के लिए वनीला एसेंस डालेंगे। और अब हम इसको अच्छी से मिक्स करेंगे तब तक जब तक इसके अंदर बहुत सारे बबल्स नहीं आते हैं ना, तब तक हम इसको इस तरह से फेंटेंगे अच्छे से। इसके अंदर पूरे ऊपर बबल्स ही बबल्स आ जाने चाहिए। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको अच्छे से फेंट लिया है। और अब हमारे डो की कंसिस्टेंसी इस तरह की है। इस तरह का हमें डो चाहिए। तो आप आटे से भी बहुत अच्छे से बना सकते हो। अब ये लेंगे हम जिस बर्तन में कि हमें बनाना है। तो अब देखिए आप, इस तरह से आपका जो बैटर है वो जाना चाहिए। इसको आधा तक हम यहाँ पे भर देंगे। बचा हुआ बैटर है वो आप किसी दूसरे बर्तन में भी बना सकते हैं। अब हम इसको गैस पे टिका देंगे। तो आप देख सकते हो इस तरफ पानी उबल रहा है। इसके ऊपर हम इसको रखेंगे, थोड़े से ड्राई फ्रूट्स। और अब इसे ढक्कन लगा देंगे और 10 मिनट तक इसको मीडियम गैस पे पकाएंगे। से 15 मिनट हो गए हैं। अब हम अपने बैटर को चेक कर लेते हैं। वाह, आप देख सकते हो दोस्तों कितना बढ़िया फूल करके केक तैयार हो रहा है। अभी एक हम स्लाइस लेंगे और इसको हम इस तरह से बीच के अंदर डालेंगे। स्लाइस बिल्कुल क्लीन से आ रही है। गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इसे ठंडा होने देते हैं। जब ये ठंडा हो जाएगा तो हम इसे किसी प्लेट के अंदर और निकाल लेंगे। तो आप इसके कॉर्नर्स को थोड़ा लूज कर लें और प्लेट के अंदर इस तरह से थोड़ा सा टैप करेंगे तो ये निकल जाएगा। अब आप देख सकते हैं मैं इसको आपको कट करके दिखा रही हूँ। देखिए कितना सॉफ्ट बना है, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है। आप देख सकते हैं इसकी लेयर देखिए कितना एकदम से, वाह, बहुत ही बढ़िया केक बनकर के रेडी हुआ है आटे का। बहुत ही स्वादिष्ट और हेल्दी केक आप भी इसे अपने घर पे ट्राई कीजिएगा, बहुत बढ़िया बनता है। आज की वीडियो हमारी पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। थैंक यू।